वालेकुम। इस वक्त आपको पराचा पोशिश पार्ट्स वाले सुजुकी लियाना पाकिस्तानी का डैशबोर्ड दिखा रहे हैं भाई। इसके ऊपर हमने रेगजीन चढ़ाया। रेगजीन भी देखें जी, इसका ओरिजिनल टेक्सचर यही है। रेगजीन देखा, अभी इसका ये सामान सारा फिटिंग होना है। ये लाइट के अंदर इसकी लाइट फिट होनी है, नीचे इसके पाइप फिट होने हैं। ये फ्रंट इसका देखें जी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और आगे ज़रूर शेयर करना। ये भी बता दें किस शहर से आप देख रहे हैं।